कढ़ाई पनीर बनाने के लिए हमें चाहिए होगा पनीर। यहाँ मैंने 200 ग्राम पनीर ले लिया है। कढ़ाई मसाला, कढ़ाई मसाला बनाने के लिए हम लेंगे सूखा हुआ धनिया 1 टेबलस्पून, जीरा 1 टीस्पून, छोटी इलायची है ये हरी वाली, ये 4 ली है मैंने, ये बड़ी इलायची है, और ये है काली मिर्च, ये मैंने ले लिए हैं 10 से 12। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इसमें आप लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, सूखी हुई लाल मिर्च। इसे हम कढ़ाई में थोड़ा सूखा भूनेंगे और बाद में इसका पाउडर कर लेंगे। यहाँ पे मैंने ली है 1 प्याज, 2 टमाटर चॉप करके, ये 2 टमाटर की प्यूरी है, जिंजर गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून, हरी मिर्च या लाल मिर्च जो पसंद करते हैं वो यूज कर सकते हैं, नमक स्वाद अनुसार, गरम मसाला ये हम डालेंगे आधा टीस्पून, हल्दी डालेंगे 1/4 टीस्पून, और ये है धनिया पाउडर, ये हम डालेंगे 1 टीस्पून। साथ में डलेगी इसमें कसूरी मेथी 1 टेबलस्पून। साथ में ही हम इसमें काजू का पेस्ट भी डालेंगे और क्रीम का भी यूज करेंगे, लेकिन वो एंड में यूज होगा। तो अभी बनाना शुरू करते हैं रेसिपी को। हम कढ़ाई पनीर में शिमला मिर्च भी डालेंगे। यहाँ मैंने इसके क्यूबिकल पीसेस कर लिए हैं। इन्हें हम स्टर फ्राई करके फिर कढ़ाई पनीर में डालेंगे। यहाँ मैंने 2 शिमला मिर्च ले ली है। पहले हम कढ़ाई मसालों को भून लेते हैं। पैन गरम हो चुका है, फिर हम डाल देते हैं ये कढ़ाई मसाला। इसे ज्यादा नहीं भूनना है, इसे सिर्फ उतना ही भूनना है जितने में इसकी जो मॉइस्चर है इसका मॉइस्चर निकल जाए, और जब इसमें से खुशबू आने लगे उतनी देर तक इसे भूनना है। फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। इसे भूनने में 15 से 20 सेकंड लगेंगे बस। फ्लेम को बंद कर देते हैं। अब हम इसका पाउडर कर लेते हैं। मैंने मसाले को भूनकर ठंडा कर लिया है। अब मैं इसका पाउडर कर लूंगी। इसका पाउडर हमें बिल्कुल पतला बारीक नहीं करना है, इसे थोड़ा दरदरा रखना है। यहाँ मैंने पाउडर कर लिया है, ये दरदरा पाउडर है। अब हम कढ़ाई पनीर के लिए पहले पनीर को टॉस कर लेते हैं। पैन गरम हो चुका है, इस पे हम हल्का सा तेल लगा देंगे और अब हम इस पे पनीर के पीसेस रख देंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। इस स्टेज पे हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे, क्योंकि ऑलरेडी पैन काफ़ी गर्म है तो पनीर उसमें पक जाएगा। अब हम इन्हें एक कंटेनर में निकाल लेते हैं। इसी पैन में हम इतने ही तेल में ये कैप्सिकम को भी स्टर फ्राई कर लेते हैं। ये हमने कढ़ाई पनीर बनने के बाद डालना है, पहले इसे स्टर फ्राई करके रख लेते हैं। अब सेम पैन में हम लेंगे 2 टीस्पून तेल और जो कढ़ाई मसाला हमने बनाकर तैयार किया है उसे डाल देंगे। यहाँ मैंने डाले हैं 2 टेबलस्पून। इसे ज़्यादा नहीं पकाना है और इसमें डाल देंगे हम प्याज। इसमें हम डाल देंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट, अब हम इसमें डाल देंगे हल्दी, धनिया पाउडर, थोड़ा सा नमक, हरी मिर्च, और अब डाल देंगे इसमें टमाटर।
इसे ढककर 2 मिनट तक पकने देंगे। फ्लेम को सारी कुकिंग में मीडियम पर ही रखना है। दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो प्यूरी। इसे 1 मिनट तक पकने देते हैं। 1 मिनट हो चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे काजू और मगज का पेस्ट। ये मैंने डाले हैं तकरीबन 2 टीस्पून। जो रियल टेक्सचर है वो इसी से मिलेगा। इसे 1 मिनट तक पकने देते हैं। इसे पकते हुए 1 मिनट हो चुका है। अब इसमें और कढ़ाई मसाला डालेंगे। मैंने 1.5 टीस्पून और डाल दिया है। कढ़ाई मसाला बहुत चटपटा होता है, तो इसीलिए इसमें मसाला जितना डाला जाए वो अच्छा है। अब बारी आती है इसमें थोड़ा सा पानी डालने की। पानी डालने के बाद मैंने इसे 1 मिनट पका लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे ये शिमला मिर्च, गरम मसाला डाल देंगे इसमें, और अब डाल देंगे इसमें कसूरी मेथी। ये जो पनीर हमने रेडी करके रखा था ये भी हम इसमें डाल देंगे। और अब डालेंगे इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो कि है क्रीम। ये क्रीम मैं डालूंगी तकरीबन 1.5 टीस्पून, या आप 1 टेबलस्पून डाल सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। इट्स लाइक एन आइसिंग ऑन द केक। क्रीम से ही मेन पनीर की डिशेस में फ्लेवर आता है। क्रीम डालने के बाद इसे बिल्कुल नहीं पकाना, फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। कढ़ाई पनीर बनकर तैयार है। इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। Thank you for watching this video. In case you liked the video, click on like, subscribe to our channel for more recipe videos. Till then, have a good day.